एक्सप्रेस आवाज आपकी यूट्यूब न्यूज के चैनल के दर्शकों का स्वागत है। आप देख रहे हैं न्यूज एक्सप्रेस की विश्वसनीय खबरें यूट्यूब के माध्यम से आपके मोबाइल पर। हाई सिक्योरिटी जेल में मोबाइल मिलने का मामला फिर सामने आया। जेल में तलाशी के दौरान कैदी के पास एंड्रॉइड मोबाइल, बैटरी व सिम बरामद हुई। बंदी के पास से एक बार फिर मोबाइल बरामद हुआ, जिसके बाद ही जेल की सुरक्षा पर सवाल खड़े किए जा रहे हैं। त्रिस्तरीय जांच के बावजूद मोबाइल व अन्य एसेसरीज जेल में पहुंचाई जा रही है और इससे पहले भी कई बार थाने में मुकदमा दर्ज हुआ। जेल प्रहरी क्षेत्रपाल ने एक रिपोर्ट थाना जब पेश की कि दिनांक 13/4/2022 को रात्रि वार्ड संख्या 2 पर तैनात ड्यूटी प्रहरी को वार्ड संख्या 2 के ब्लॉक संख्या 4 की कोठड़ी संख्या 5 में संदिग्ध गतिविधियां का आभास हुआ, जिसकी सूचना उच्च अधिकारियों को दी गई, जिस पर अधीक्षक कारापाल के चेक किया गया तो कोठड़ी 5 की तलाशी ली गई, जिसमें निरुद्ध असलम उर्फ चिंटू पुत्र अहमद के पास एक मोबाइल एंड्रॉइड जिसमें एयरटेल कंपनी की सिम चालू हालत में मिला, जिसको मोबाइल को जेल हाई सिक्योरिटी जेल के अधिकारियों द्वारा जब्त कर यहाँ थाने पे भिजवाई है, जिस पर प्रकरण संख्या 160/2022 धारा 42 कारागार अधिनियम में दर्ज कर अनुसंधान सज्जन सिंह हेड कांस्टेबल द्वारा किया जा रहा है। हनुमान सिंह, सब इंस्पेक्टर, थाना सिविल लाइन अजमेर। सागर मंदिर में हनुमान जयंती के उपलक्ष्य में उपनयन संस्कार कार्यक्रम संपन्न। स्थित मराठा प्राचीन काल शिव सागर मंदिर में 11 वर्षीय बालक का हनुमान जयंती के उपलक्ष्य में उपनयन संस्कार कार्यक्रम संपन्न हुआ। इस अवसर पर सीताराम मंदिर के महंत सत्यनारायण शर्मा ने उपस्थित बालकों को गुरु मंत्र दिया और इस संबंध में पुजारी प्रकाश चंद्र शर्मा ने जानकारी देते हुए बताया कि मंदिर में पूजा करने वाले युवाओं को जनेऊ संस्कार होना अति आवश्यक है। पितृश्वराय नमः स्वाहा, पितृश्वराय नमः स्वाहा। बताइए क्या कार्यक्रम है? आज शुक्रवार आर्य गेट मराठा कालीन पंचमुखी वैभव महालक्ष्मी मंदिर में एकादश बालकों का यज्ञोपवीत संस्कार किया गया। इसमें सुबह 8 बजे पूजा प्रारंभ हुई। अभी जो है 10:30 बजे सीताराम मंदिर बजरंगगढ़ के महंती सत्यनारायण शर्मा ने बच्चों को जो है गुरु मंत्र दिया और शाम को हनुमान जयंती महोत्सव उपलक्ष्य में शाम को भंडारा है और दूसरे दिन 12 बजे जन्म आरती है और रात को 8 बजे से है भजन संध्या है, फूल बंगला झांकी है और रात को 12 बजे शयन आरती है। अच्छा, ये यज्ञोपवीत जो होता है इसका महत्व क्या है? यज्ञोपवीत के बिना जो है पूजा पाठ करने का अधिकारी नहीं होता है। चाहे भगवान के ब्राह्मण वैश्य क्षत्रियों को जरूरी है और बिना कोई भी यज्ञ हवन तर्पण पूजा पाठ श्राद्ध में यज्ञोपवीत बना नहीं कर सकते हैं। यज्ञोपवीत गायत्री मंत्र एक शक्ति होती है, अपनी गायत्री माता है, इससे ब्रह्म तत्व प्राप्त होता है। इसके बिना कोई भी जन्म मरण पूजा पाठ नहीं कर सकता है, किसी भी समाज का व्यक्ति हो। इसको धारण करने के बाद इसको दान करने से ब्रह्म तेज की प्राप्ति होती है, अपने इष्ट देव की प्रबलता प्राप्त होती है, एक जो है गुरु की पदवी प्राप्ति होती है। आजकल इस संस्कार को लोग भूलते जा रहे हैं, क्या कहना? भूलते जा रहे हैं तो पाश्चात्य शिक्षा के ऊपर चल गए बच्चे। अपने धार्मिक परंपरा के अंदर तो यज्ञोपवीत जरूरी है। 18 पुराणों के अंदर भी यज्ञोपवीत बताया गया, महत्व बताया गया। ये 16 संस्कारों में आता है और ये बचपन में किया जाता है। और आजकल क्या शादी के 2 दिन बाद पंडित जी को बुला के करते हैं, लेकिन वो यज्ञोपवीत करके खूंटी पे टाल के उसका महत्व खत्म हो जाता है। लेकिन बचपन में 15 साल तक के अंदर बच्चों के यज्ञोपवीत संस्कार हो जाना जरूरी है। पंडित प्रकाश चंद्र शर्मा। थाना इलाके में नाबालिग बच्ची की वीडियो बनाने के मामले में आरोपी गिरफ्तार। नहाते समय मोबाइल से वीडियो बनाने के आरोपी में परिजनों की शिकायत पर रामगंज थाना पुलिस ने मामला दर्ज किया। थाना पुलिस के मुताबिक पीड़िता के परिजनों ने बताया कि उसके घर के पास ही एक भवन किसके खिलाफ हुआ है? कल दिनांक 14/4/2022 को थाना क्षेत्र के परिवादी ने एक रिपोर्ट इस आशय प्रस्तुत की कि मेरे मकान के पास में निर्माण कार्य चल रहा है, जिसमें एक मजदूर कृष्णा नामक लड़का काम करता है। उसने मेरी बच्ची नहा रही थी 11 साल की, तो उसका बाथरूम की जाली से वीडियो बनाने लगा, जिस पर बच्ची को ध्यान पड़ गया। बच्ची के चिल्लाने पर भाग कर गए परिवादीगण, तो उसके मोबाइल में उसका नहाते हुए को वीडियो मिला है, जिस पर 354C और 11/12 पॉक्सो एक्ट में मुकदमा दर्ज किया जाकर तफ्तीश श्रीमान
SHO साहब आदर्श नगर के द्वारा की जा रही है। ठीक है, आपका नाम? नंद भंवर सिंह, ASI, पुलिस थाना रामगंज, जिला अजमेर। फ्राइडे प्रभु यीशु मसीहा के दुख भोग और पुनः उत्थान का पर्व मनाया। मान्यताओं के अनुसार शुक्रवार के दिन ही प्रेम, दया और करुणा का संदेश देने वाले प्रभु ईसा मसीह को धार्मिक कट्टरपंथियों ने सूली पर लटका दिया था। तभी से क्रिश्चियन कम्युनिटी के लोगों ने उनके बलिदान की याद में गुड फ्राइडे का पर्व मनाते आ रहे हैं। बाइबल के मुताबिक सूली पर लटकाए जाने के 3 दिन बाद यानी रविवार के दिन प्रभु यीशु पुनर्जीवित हो गए थे। इसी दिन ईस्टर डे सैटरडे के रूप में मनाया जाता है, जो कि एक बार 17 अप्रैल को है। ईसाई धर्म को मनाने वाले गुड फ्राइडे पर फास्टर यानी उपवास रखते हैं और गिरजाघर यानी चर्च में प्रवेश प्रार्थना करते हैं। खुदा यीशु मसीह के लिए जिसने स्वर्ग के सिंहासन को छोड़ा और महिमा तज के प्रभु हमारे लिए मनुष्य रूप धारण किया और हमारे लिए प्रभु इस कलवरी के दुखों पर तमाम वाणियों को जो खुदाबंद आपने कलवरी के क्रूस से कही अपने ध्यान को लगाना चाहती हैं और आपकी इबादत किया चाहती हैं। संपूर्ण इबादत आपके समग्रहण योग्य ठहरी। आए हुए हर एक जन के लिए धन्यवाद किया चाहते हैं और भी जो आया चाहते हैं उन्हें हमारे बीच में ले आइए और खास तौर से प्रभु आपके सेवक हमारे भाई द्वारा प्रभु आपके नाम को आदर मान महिमा मिले। हम घटे आप बढ़े, हमारी आपसे यही यीशु मसीह के नाम से मांगते इसको कहने करें, आमीन। आइए खुदावंद की हम तो तारीफ मेमोरियल कैथेड्रल की ओर से सभी को आज गुड फ्राइडे की शुभकामनाएं देता हूं। आज का दिन हमारे समाज के लिए नहीं बल्कि संपूर्ण संसार, इस विश्व के लिए एक मुबारक शुक्रवार का दिन है, क्योंकि खुदा का बेटा यीशु मसीह कलवरी क्रूस पर चढ़ाया गया। उसने हम गुनहगारों के लिए दुख उठाया, कोड़े खाए, उसका अपमान किया गया और उसको दुख दिया गया, परंतु वो हमारे गुनाहों को, हमारे श्रापों को लेकर क्रूस पर चढ़ गया और हमें पापों से छुड़ाया और हमारे जीवन के लिए उद्धार का मार्ग प्रशस्त किया, जिसमें होकर हम परमेश्वर के साथ संगति कर सकते हैं। जो संगति खुदा के साथ टूट गई थी, उस बेटे ने आकर इस पृथ्वी पर पूरी की और आज का दिन हमारे लिए और हमारे लिए नहीं बल्कि संपूर्ण विश्व के लिए मुबारक दिन है, पवित्र दिन है। और आज हम उसके क्रूस के 7 वचनों को सुन रहे हैं जो क्रूस पर से उसने कहे थे, और उसने उन वचनों का महत्व जानते हुए हम इस आज के इस दिन को अब परमेश्वर के भवन में आते हैं और वचनों को सुनते हैं, क्रूस के गीत गाते हैं और कई लोग उपवास करते हैं, प्रार्थनाएं करते हैं और ये दिन को बड़ी पवित्रता से बिताते हैं। सो मैं रॉबसन मेमोरियल कैथेड्रल की ओर से, हमारी बुजुर्ग कलीसिया की ओर से इस दिन की मुबारकबाद देता हूं और आप सबको धन्यवाद देता हूं। थैंक यू। बात देते हैं, ये हमारे लिए गुड फ्राइडे एक बहुत ही बड़ा त्यौहार ही है मसीहों के लिए, क्योंकि हम पापियों के लिए प्रभु यीशु मसीह ने अपनी कलवरी क्रूस पर अपनी मृत्यु के द्वारा
हमें एक नया जीवन दिया और उस जीवन के द्वारा एक मसीह में होकर हमें एक नया रास्ता मिला है जिससे कि हम पापों से उद्धार पा सकें। परमेश्वर का हम धन्यवाद देते हैं कि सही में वो हम इस जगत में हम पापियों के लिए उसने अपने आप को कुर्बान किया। ये पवित्र दिन हम सबों के लिए बहुत मायने रखता है। हम बड़े उल्लास से, बड़े जोश और उमंग के साथ मना रहे हैं क्योंकि यही एक रास्ता है जो प्रभु यीशु मसीह ने कलवरी क्रूस पर अपनी जान देकर। हम लोग इस दिन फास्टिंग रखते हैं और विशेषकर और प्रार्थनाओं में 12 बजे से लेकर 3 बजे तक के लिए हमारी आराधना होती है, इसमें हम सब शामिल होते हैं। सुबोध मैथ्यूस, एडवोकेट, अजमेर। रोड पर काम कर रहे गार्डों को बिना सूचना के हटा देने पर धरना। द्वारा अजमेर में पिछले 4 साल से एलिवेटेड रोड पर निर्माण का कार्य जारी है। एलिवेटेड रोड निर्माण कार्य की में सुरक्षा की दृष्टि से DFM गार्ड कंपनी द्वारा 16 गार्ड लगाए गए जो कि पिछले 4 साल से निरंतर दिन रात सेवा कर रहे हैं, लेकिन गुरुवार के दिन इन सभी 16 गार्ड को ATF कंपनी के संचालक रामेश्वर लाल ने बिना किसी पूर्व सूचना के पद मुक्त कर दिया। वहीं उनका 45 दिन का वेतन भी रोक दिया गया है, जिस पर समस्त गार्डों का प्रतिनिधित्व कर रहे राजेंद्र सिंह ने बताया कि वहां जिला कलेक्टर को ज्ञापन देने के साथ ही आज शाम को तोपदड़ा स्थित सिम्फोनिया प्राइवेट लिमिटेड कंपनी कार्यालय के बाहर धरना प्रदर्शन करेंगे। कब से लगे हुए काम कर? काम कब हो गया? कितना? 4 साल से हम लगे हुए हैं सर कंपनी के अंदर। हाँ। और 4 साल 5 साल से काका जी 4 साल से हम कंपनी को सेवाएं दे रहे हैं। हम DFM कंपनी DFM गार्ड कंपनी जो कि सिम्फोनिया कंपनी एलिवेटेड रोड के हम लोग गार्ड हैं। हम गार्डों को बिगर सूचना दिए, बिगर इतला किए हम गार्डों को पद मुक्त कर दिया गया है। हमारे DFM सिक्योरिटी की जगह हिंदुस्तान सिक्योरिटी को इन्होंने वेलकम किया है। इस बाबत हम गार्डों का पेमेंट जो खबरों से बने रहने के लिए देखते रहिए आपके मोबाइल पर न्यूज़ एक्सप्रेस आवाज़ आपकी YouTube न्यूज़ चैनल पर। अभी सब्सक्राइब करें और शेयर करें।